दोस्तों, ये लड़का लंबा वाला बलून को फुला रहा होता है तो बलून उसका दांत में फंस जाता है। इसे निकालता है तो नहीं निकलता, तो जोर जोर से आवाज करने लगता है। तब ये लड़की देख लेती है और ब्रश लाकर निकालने के लिए देती है। तो लड़का ब्रश करने लगता है तो ब्रश से नहीं निकलता। तभी यह लोग भाग कर जाते हैं और मकड़ी का जाल को एकत्रित करने लगते हैं। क्या सच में मकड़ी का जाल से बलून निकलेगा? देखने से पहले अगर आप माखन चोर कान्हा जी का सच्चे भक्त हैं तो कृपया वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे पता है बात अपने श्री कृष्णा पर है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ही देंगे और कमेंट में दिल वाला इमोजी के साथ उनके बचपन के मित्र का नाम लिखना बिल्कुल ना भूले। याद रहे, एक काम सिर्फ वही करेगा जो श्री कृष्णा जी का सच्चा भक्त है। फाइनली मकड़ी का जाल को एकत्रित करने के बाद लड़का को देता है तो लड़का मकड़ी के जाल से बलून को निकाल देता है। यार कमाल है।